आदरणीय साथियों एवं आदरणीय बहनों, प्रणाम। खांसी और कफ चाहे वह किसी कारण से हो, आदमी का दम निकाल देते हैं। अभी एक तरफ कोरोना चल रहा है, वहीं दूसरी ओर मानसून का जोर है। ऐसे में जरा सी लापरवाही या जरा सा भीगने पर आपको भारी पड़ सकता है। खांसी और कफ कई दूसरी बीमारियों को भी न्योता दे सकते हैं, इसलिए अधिक सावधानी रखें और इन्हें तुरंत ठीक करें। यहाँ हम आपको इसके लिए कुछ बहुत ही प्रभावशाली टिप्स बता रहे हैं, जिनका आप पालन करें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जैसी गलती आपने कोरोना से बचाव में की है कि ज़्यादा शेयर नहीं कर पाए, तो बहुत सारे अपने लोग चले गए इस दुनिया से, जिसका आज भी बहुत दुख सता रहा है। तो ऐसी गलती ना करें, इसको अधिक से अधिक शेयर करें और लोग जो है, आप भी, स्वयं भी, और आपका परिवार भी और आपके जितने मिलने वाले हैं सभी लोग कफ और खांसी से बच सकें। बहुत ज़्यादा लोग पीड़ित हैं कफ और खांसी से, इसलिए हम बहुत महत्वपूर्ण टिप्स आपको बता रहे हैं। यदि आपको कफ हो रहा है, खांसी हो रही है, तो इस बात का पक्का ध्यान रखें कि आपको कब्ज नहीं रहे। कब्ज और खांसी और कफ, इन दोनों में काफ़ी मेल है, एक दूसरे को बढ़ाते हैं। इसलिए ध्यान रखें कि कभी भी कब्ज न रहे, और इसके लिए ज़रूरी है कि आप पानी पर्याप्त मात्रा में पिएं। यदि आपको खांसी और कफ है तो आप पानी ज़्यादा पिएं, जितना नॉर्मल पानी पीते हैं रूटीन में उससे ज़्यादा पिएं, और ठंडा पानी ना पिएं, गुनगुना या नॉर्मल पानी पिएं। इसके साथ ही हमारी जो अमृत धारा है, उस अमृत धारा का अधिक से अधिक उपयोग करें। अमृत धारा को 2 बूंद या हथेली पे लेके खूब डीप ब्रीथिंग करें, नाक के सामने रख करके। अमृत धारा की स्टीम भी ली जा सकती है। अमृत धारा को लगाया भी जा सकता है सिर पे, ललाट पे, और सूंघा जा सकता है। रात को भी अमृत धारा अपने पास में लेके सोएं, अपने तकिए वगैरह के पास में लगा दें, ताकि आपको नाक जाम नहीं हो। नाक, कान, सिर, गले, छाती, पीठ और पांव के तलों में रात को सोते समय में सरसों का तेल लगाएं। थोड़ा सा सरसों का तेल, देसी घानी कच्ची घानी का सरसों का तेल हल्का सा गर्म करके और नवाया ले करके और सब जगह मसाज करें, उससे भी आपको रिलीफ मिलेगी। सुबह की धूप मिल जाए तो कम से कम आधा घंटा ज़रूर लीजिए। वैसे बादलों का मौसम है, इसलिए धूप ज़्यादा निकलती नहीं है। जब भी धूप निकले तो आधा घंटा धूप लेने की ज़रूर कोशिश करें। दूध में खजूर बॉईल करके खा सकते हैं, यदि डायबिटीज़ नहीं है तो। कच्ची हल्दी की सब्जी बना करके खाएं। कच्ची हल्दी आने वाली है बहुत जल्दी मार्केट में, तो कच्ची हल्दी की सब्जी बना करके खाएं। आंवला खाएं, और जो लोग मूली के त्याग हैं जमीकंद के कारण, वो मूली के पत्तों की सब्जी बना करके खा सकते हैं, भाजी की सब्जी बना करके खा सकते हैं। गर्म पानी में नींबू की शिकंजी बना करके पिएं। हमारी जो लेमन टी है, जो हम कई बार बता चुके हैं, और लेमन टी पे हमारा पूरा अलग से वीडियो है, वो देखें और लेमन टी बना करके पिएं। या यदि आप चाय पीते हैं तो मसाला चाय पिएं, कड़क चाय ना पिएं। दूध में भी यदि है तो प्लेन दूध नहीं पी करके मसाला दूध पिएं। चाय और दूध में जो मसाला डालना है उसका मैं फॉर्मूला बता रहा हूँ। 100 ग्राम काली मिर्च, 30 ग्राम सौंठ, 5 ग्राम इलायची, ये सब कूट करके मिक्सर में पीस करके इसका पाउडर बना लें, और 1 कप में 1 मक्के के दाने जितना डालें। साथ में तुलसी पत्र भी डाल सकते हैं, तो उससे आपको और ज़्यादा फायदा मिलेगा। कभी भी तुलसी पत्र को कंटिन्यू रखिए। आप जब तक इस दुनिया से कोरोना नाम की चीज़ ना चली जाए, तब तक तुलसी पत्र हमेशा, आप चाय पीते हैं तो चाय में, दूध पीते हैं तो दूध में, या फिर हमारी लेमन टी में तुलसी के पत्ते डालने ही हैं। सर्दी, कफ, खांसी हो जाए तो रात में सोने से पहले, बहुत ज़्यादा खांसी है तो 1 चम्मच अदरक के रस में 1 चम्मच शहद, थोड़ा काला नमक
व काली मिर्च मिला करके और उसको चाट लें और इसके बाद 1 घंटे तक पानी नहीं पिएं। पानी जितना भी पीना है ये लेने से पहले पी लें, उसके बाद में 1-1.5 घंटे तक पानी आपको नहीं पीना है। नीलगिरी का तेल सूंघ लें, नाक खुल जाएगी। नीलगिरी का तेल की ड्रॉप्स कुछ साफ रुमाल में ले करके सूंघें, उससे भी अच्छा महसूस होगा। रात को भी नीलगिरी का तेल आप अपने तकिए के पास में उसका रुमाल में भिगो रख करके 2-4 ड्रॉप डाल करके और वो रख सकते हैं ताकि उसकी स्मेल आती रहे, ताकि आपका नाक बंद नहीं हो। या नीलगिरी का तेल का ही एक कैप्सूल आता है, मेडिकल स्टोर पे मिलता है, कार्बोल कैप्सूल। ये कार्बोल कैप्सूल 2 काट करके और उनकी ड्रॉप्स निकाल करके वो भी सूंघ सकते हैं आप, और उसकी स्टीम भी ले सकते हैं। गुनगुना पानी ही पिए। सर्दी में रोज आने वाली है मानसून के बाद में, और उस टाइम में कुछ हो जाए तो उस समय में थोड़ा सा गरिष्ठ भोजन जैसे घी, हल्दी वाला दूध, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, गुड़, बादाम, पिस्ता और अखरोट, मूंगफली, मुनक्का, तिल्ली और गुड़, ये सर्दी में आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करिएगा। बड़ी इलायची के दाने, काली इलायची आती है बड़ी इलायची, उसके दाने मुंह में रख करके और चूसें, मुलेठी चूसें। और जब भी कुछ खाना हो, पानी पीना हो तो बाहर निकाल दें, थूक दें और पहले पानी पी लें, खाना खा लें, जो भी करना है कर लें, वापस से मुंह में दूसरा मुलेठी का टुकड़ा और काली इलायची के दाने, बड़ी इलायची आती है काली इलायची गरम मसाले में, उसके दाने निकाल करके वो चूसें। ये बराबर मुंह में कुछ न कुछ चलता रहे, इस बात का ध्यान रखिएगा। मिश्री और काली मिर्च, खड़ी साकर, मिश्री और काली मिर्च बराबर मात्रा में पीस करके थोड़ा थोड़ा मुंह में चूसते रहें, उससे भी आपको रिलीफ मिलेगी। लौंग और अजवाइन सेक करके तवे पर और उसको रुमाल में पोटली बना लें और वो सूंघते रहेंगे तो उससे भी आपको काफ़ी राहत मिलेगी। काले नमक के गुनगुने पानी से गरारे करते रहें दिन में 3-4 बार। अजवाइन और लौंग की भाप भी ले सकते हैं। एक तपेली में 1 गिलास पानी डाल करके उसमें 1 चम्मच अजवाइन और 5-4 लौंग डाल करके और उसकी जो स्टीम निकलती है उस स्टीम को इनहेल करेंगे तो उससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा, कंजेशन दूर हो जाएगा और आराम से आपको सांस लेने में दिक्कत नहीं आएगी, खांसी ठीक होगी। यदि आपको सूखी खांसी है तो इस खांसी को ठीक होने में सबसे ज़्यादा समय लगता है, इसलिए थोड़ा सा धैर्य रखिए, क्योंकि सूखी खांसी में थोड़ा समय लग सकता है। इसलिए इसे परमानेंटली क्योर करने के लिए थोड़ा धैर्य की ज़रूरत होती है। बार बार दवा बदलने और डॉक्टर बदलने से यह जल्दी ठीक नहीं हो जाएगा, बल्कि आपका शरीर और बिगड़ जाएगा, ये ध्यान रखिए। तो इसलिए एलोपैथी में वैसे भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर पर वैसे भी ठीक हो सकते हैं, थोड़ा सा धैर्य रखें। यह खांसी वायरल संक्रमण, फ्लू, सर्दी, स्मोकिंग, प्रदूषण, धूल मिट्टी के संपर्क में अधिक रहने या किसी बड़ी बीमारी, कोरोना, टीबी, अस्थमा, फेफड़ों के कैंसर के कारण होती है। तो इस बात का ध्यान रखिए कि खांसी क्यों हो रही है। सूखी खांसी क्यों जो है उसको लंबा समय चलता है, लेकिन प्रिकॉशन पूरा रखने की ज़रूरत है और ध्यान पूरा देने की ज़रूरत है। इसके लिए भी मुलेठी और बड़ी इलायची के दाने लगातार चूसें, बराबर मुंह में चलता रहे। सुबह, दोपहर, शाम को 1-1 चम्मच शहद में बड़ी इलायची के दाने पीस करके डालें और थोड़ा काली मिर्च का पाउडर डालें और चाट लें। आधा कप पानी में 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 स्टिक दालचीनी, 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर उबाल करके ठंडा होने पर इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर 2 भाग कर लें। 1 भाग सुबह और दूसरा रात को लेकर के आराम करें। इसी तरह से 1 कप पानी में अदरक के कुछ टुकड़े उबालें, फिर इसमें 2 चम्मच शहद मिलाएं। इसे भी दिन में 2 बार लें, इससे भी आपको आराम मिलेगा। मैं बहुत सारे उपाय बता रहा हूँ, तो आपको जैसे जैसे सूट करे आप वो उपाय करें, लेकिन जल्दी जल्दी ना बदलें। एक बार धैर्य रखें और कोई उपाय करें 2-3 दिन, उससे आपको आराम ना मिले तो दूसरा उपाय करें। कुछ उपाय हैं जो साइमल्टेनियसली किए जा सकते हैं, जैसे लेमन टी है और सूप है, वो पीते हुए आप दूसरी चीज़ों का उपयोग कर सकते हैं, हमारी अमृतधारा वगैरह और जो दूसरे
काली मिर्च का पाउडर, सौंठ वगैरह इनके लिए जो सारा बता रखा है वो सारा करिए। जो एक साथ कर सकते हैं ज़रूर करिए। गुनगुने पानी में काला नमक या सेंधा नमक डाल करके दिन में 3-4 बार गरारे करें। हमारी बताई हुई लेमन टी पिए, हमारा बताया हुआ सूप पिए। सूप की रेसिपी और लेमन टी की रेसिपी के वीडियोस हैं जिन्हें आप देख सकते हैं। 2 चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिला करके गर्म पानी में पी सकते हैं। इसमें थोड़ा अदरक और तुलसी पत्र डाल करके काढ़ा भी बना सकते हैं। इस तरह से मैंने बहुत सारे उपाय आपको बताए हैं। लगभग 26-27 उपाय मैंने बताए हैं इस छोटे से वीडियो में। तो आप इसको अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें। देखिए, कोरोना में भी हमने बहुत कोताही बरती, कंजूसी बरती वीडियोस शेयर करने में। जिन जिन लोगों ने भी हमारे उपाय किए हैं वे सभी लोग बचे हैं। एक भी उनमें कैजुअलिटी नहीं हुई है, एक भी व्यक्ति कोरोना से मरा नहीं है। और जो हॉस्पिटल गए फिर भी मेरी चीज़ों को फॉलो करते रहे वे भी बचे हैं। और बाकी तो हॉस्पिटल में अधिकतर क्या हुआ है आप जानते हैं, और कितने अपनों को खोया है। इसलिए मैं हाथ जोड़ करके निवेदन करता हूं कि केवल आप अपने स्वास्थ्य का ना देखें, अपने पूरे परिवार के स्वास्थ्य का देखें, अपने जितने मिलने वाले हैं सबके स्वास्थ्य का देखें, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर करें। क्योंकि हमारा ये मिशन है, हमारे कोई व्यापार नहीं है कि मुझे कोई दवाई बना करके आपको बेचनी है। ऐसा नहीं है और ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। आप थोड़ा सा विवेक से, थोड़ा सा गंभीरता से सोचें और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें, अधिक से अधिक लोग सब्सक्राइब करें, इस बात की प्रेरणा करें ताकि सभी लोग स्वस्थ जीवन जी सकें। यही एकमात्र उद्देश्य है। इस वीडियो में इतना ही। मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और अधिक से अधिक शेयर करें प्लीज़। थैंक यू, धन्यवाद, आभार।